प्लेटफॉर्म नंबर 3 और 4 के दौरान एक प्रवासी ने क्रॉसिंग कर रहा था, लेकिन उन्होंने जो ट्रेन आ रही थी विरार जाने वाली, उनके ऊपर ध्यान नहीं गया और वो आदमी का उम्र 60 साल थी, तो उसका जजमेंट मिस होने की वजह से वो क्रॉसिंग करते समय हमारे ड्यूटी पर जो कांस्टेबल था उन्होंने अपना जान जोखिम में जाके उस आदमी को बचाया। इस कार्य का हम लोगों ने सम्मान किया है और अच्छा काम किया है। आगे ही ऐसे अच्छे काम करें, इसलिए हम प्रोत्साहित करते रहेंगे। सर मैसेज क्या देना चाहेंगे आप? मैं आपके सभी प्रेस मीडिया के माध्यम से सभी प्रवासी को संदेश देना चाहता हूँ कि रेलवे के जो नियम दिए हुए, कोई भी ट्रैक क्रॉसिंग मत करिए, फिर फुटबोर्ड ब्रिज का वापर कीजिए और फुटबोर्ड पे प्रवास मत कीजिए। रेलवे का प्रवास सुखकर करने के लिए हम सदैव आरपीएफ, जीआरपीएफ सभी तत्पर रहते हैं, लेकिन आपके सहयोग के बिना हम कोई कार्य नहीं कर सकते। कल मेरा ड्यूटी दहीसर रेलवे स्टेशन पे था, तो मैं वहाँ पे पेट्रोलिंग कर रहा था। हमारे माननीय सीपी सर और हमारे सीनियर पीआई पवार साहब, इनके मार्गदर्शन पे हम लोग स्टेशन ड्यूटी कर रहे थे। तो दहीसर रेलवे स्टेशन प्लेटफॉर्म नंबर 3 पे विरार लोकल आ रही थी और सामने से एक आदमी रेलवे पटरी क्रॉस कर रहा था। तो वो ट्रैक में खड़ा था और 3 नंबर के ऊपर चढ़ने का प्रयास कर रहा था। उसी दौरान ट्रेन आ रही थी, लेकिन उनको चढ़ने को जम नहीं रहा था, तो इसलिए मैंने दौड़ के जाके उनकी जान बचाई। ओके।